बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई वेलकम यू टू द लास्ट लेक्चर ऑफ द सीरीज। दिस इज आवर 52nd लेक्चर। वी हैव बीन टुगेदर फॉर 15 क्लासरूम लेक्चर्स एंड देन 37 ऑनलाइन लेक्चर्स। टुडे इज द 37th ऑनलाइन लेक्चर। And if you combine the two, 37 plus 15, so it comes to 52, which is four number higher than the required quota. Your course comprises 3 credit hours, and 3 credit hours means 48 lectures. So we have had 4 lectures in excess of the quota. Anyways, you have been very nice. You have been attending these lectures, and you have been patiently hearing me. I am grateful to you. I will just give a resume of what we have done so far. And then I will give you some guidelines about the examination, and that will be over. And you can pass it on to other students who have not been able to attend these lectures. Almost all lectures, they are available on YouTube. I transmit this lecture to the YouTube immediately after it is over. So all lectures, they are available on the YouTube. Now, we were talking about Browning is the last man in the scheme of our syllabus. Browning is a Victorian poet, and he was the most prestigious and the most talked about and the most important and the most technically sound poet of the Victorian era. There are other poets also. Tennyson was one of them. Then there was Hardy, he was also a poet. Then there was Arnold, Matthew Arnold, he was a poet. All these poets, they enjoyed a very good reputation. Tennyson was a poet laureate also, but Browning excelled them all in his technique and in his presentation. Browning is a bit philosophical, and Browning talks about human nature, and his study of lovers is very interesting. Raleigh Polypi and Adele Sarto. And the hero or protagonist in this poem, The Last Ride Together. I told you about the Last Ride Together that we were talking about. It is the desire of a lover who had been rejected by his beloved for a long time. He expresses his wish to the lady to give him a chance of a final ride with him. The offer is accepted, and the lady moves along with him on the horseback. It is an undesignated an unspecified horse ride. The two lovers, they are together, and the man, the male lover, he speaks out his mind. He has not had the pleasure of living with his lady love for a longer time. In the very initial stage of his love affair, he was discouraged and, you know, pushed back by the lady. But he would not lose hope. Hope is the essence of this poem. Hope, the idea of hope, the concept of hope, which is Browning's most characteristic feature.
as far as this birth is concerned. Man should not lose hope. Sometimes you have to hope against hope, but still, hope facilitates your existence on the globe, on the planet. Hopes make you forget what has happened to you. So it is the hope of a reunion with the lady in heaven that keeps him alive, that keeps him active, that keeps him, you know, in his spirits. Otherwise, there is nothing to fall back upon because he has lost his companion in whom he had great faith and in whom he had great, you know, hopes. But the loss of the companion did not wholly dejected him or disillusioned him. He retained hope. So, as I told you, it is a character study. The study of a character, the study of a character's mind, the study of a character's, you know, thought with respect to what is happening to him in the company of his object of love. The lady does not speak in the poem. It is only the lover who speaks. And thereby, we can easily judge the state of mind of the man. That he is a divided soul. He is not very sure of his reunion with her, although she has given him a chance. But it does not mean that she would agree to live with him again, no. So he talks about his present situation, which is a pleasant one. And then he also talks about the state of his mind, the philosophy of Browning. It is about, you know, art. It is about imagination. It is about life after death. It is about God's blessings. It is about the Middle Ages, the Renaissance, man. And basically the poem is about an unrequited love affair. Unrequited, R-E-Q-U-I-T-E-D. Unrequited means which has not compensated, where one party is active, the other party is passive. Not both parties active, no. So unrewarded love, he has not been able to fulfill his love. This is his pain, this is his grouse. Nevertheless, he is riding together with his former beloved. Is a matter of great pleasure for him, the pleasure of the moment. And he would love this moment to prolong into eternity, to turn into eternity, this moment of joy, extreme joy, when he had lost all hopes of meeting her, he got a God-given opportunity to be united, to be reunited with her, though for a short time. The optimism in the poem is, optimism is positive hope. The optimism in the poem is that the poet thinks that even though he may not be able to attain a union
with his beloved in this world, he might get it. He might get it where? He might get it in the next world, the world hereafter. The world hereafter, he might, his soul might be reunited with the living. So that is that. अब मैं आपको थोड़ा सा उर्दू में समझा दूं। दूसरी जो नजम है उसको आप ना पढ़ें, मैं उसको इम्तिहान में नहीं रखूंगा। इसमें से भी कोई आसान सा सवाल हो जाएगा ये भी नजम है, इसलिए आपके एक नजम बच गई अंडर द साटो। वो भी एक कहानी है, एक आर्टिस्ट की कहानी है, एक पेंटर की कहानी है। तो इसमें ये जो लास्ट साइड टुगेदर है, इसका मैंने आइडिया बता दिया आपको। एक शख्स है, अननोन है, इट इज नॉट नेसेसरी दैट इट इज ब्राउनिंग। आप उसको ब्राउनिंग से आइडेंटिफाई ना कीजिए। ब्राउनिंग वाज अ वेरी हैप्पीली मैरिड एंड ही वाज अ हैप्पी मैन। जो अदीब होते हैं, शायर होते हैं, वो जरूरी नहीं होता कि अपने अपनी दास्तान बयान करें अपनी नज्मों में, अपनी कहानियों में, अपने ड्रामों में। कतन जरूरी नहीं होता, नॉट द लीस्ट ऑब्लिगेटेड। वो तो तस्वुर की दुनिया में एक नक्शा खींचते हैं और किसी को कोई कैरेक्टर लेते हैं और उसको इस तरह महसूस करते हैं जैसे वो खुद उसमें इन्वॉल्व है। ये आर्ट का, आर्ट की टेक्निक है कि नेगेटिव कैपेबिलिटी के जरिए आप लोगों के दिमाग को, लोगों के ध्यान को, लोगों के एहसास को जानने की कोशिश करते हैं। आप अपनी पर्सनालिटी को निगेट कर देते हैं, आप वो बन जाते हैं जो कि दूसरा आदमी है। मसला मैं आपको पढ़ाता हूँ तो मैं अपनी पर्सनालिटी को निगेट कर देता हूँ। क्यों निगेट करता हूँ? तो मुझे तो सब आता है, मैं तो इतने अरसे से पढ़ा रहा हूँ, मुझे तो हर चीज जुबानी याद हो गई। लेकिन आपको नहीं याद हुई ना, आपको मैं पढ़ा रहा हूँ ना, लिहाजा मैं अपने आप को आपकी जगह फिट कर लेता हूँ और फिर आपके दुख को, आपकी परेशानी को, आपकी मुश्किल को महसूस करने की कोशिश करते हैं। इसको हम नेगेटिव कैपेबिलिटी कहते हैं। कीट्स ने इसका कॉन्सेप्ट दिया था और इसकी जो डिटेल तारीफ है टी.एस. एलियट ने लिखी थी कि इसको अंग्रेजी में एक और लफ्ज इसके लिए इस्तेमाल होता है, उसका नाम है, उस लफ्ज का नाम है एम्पथी, EMPATHY। हम एम्पथेटिक होते हैं तभी तो ये ड्रामे जो लिखे जाते हैं, ये जो नॉवेल लिखे जाते हैं, उसमें जो किरदार साजी होती है या किरदार को बयान किया जाता है, वो मुसन्निफ उस किरदार के अंदर खुद को, अपने परसोना को डाल देता है और उसके परसोना को अपने ऊपर ओढ़ देता है, अपने परसोना को उतार देता है। जो उसकी शख्सियत है, उसकी जो इनफरादियत है, उसकी जो मैं है, वो अलग कर देता है। फिर वो क्या ओढ़ लेता है? उस किरदार को अपने ऊपर ओढ़ लेता है। वो कोशिश करता है कि उस किरदार की तरह चले, उस किरदार की तरह बोले, उस किरदार की तरह सोचे, उस किरदार की तरह उसके हरकत उसे कनात हो। आपने ड्रामों में नहीं देखा एक आदमी रोल अदा करता है एक डाकू का? आम जिंदगी में तो डाकू नहीं होता, आम जिंदगी में तो बड़ा शरीफ आदमी होता है। तो कैसे डाकू का रोल अदा करता है? वो अपने अपनी शख्सियत को, जो लिबादा है, परसोना, उसको उतार देता है और उस पर एक और लिबादा ओढ़ देता है डाकू की शख्सियत का, जिसके किरदार की तर्जुमानी करनी उसने। फिर उसकी कोशिश होती है कि मैं उसी तरह सोचूं, उसी तरह बोलूं, उसी तरह दिखाई दूं, उसी तरह हरकत सकनात हूँ जैसे कि एक डाकू की। ये आर्ट का, फन का ये बुनियादी नजरिया है। इसको हम नेगेटिव कैपेबिलिटी, एम्पथी और वाइकेरियसनेस, ये तीन नाम है इसके। आपको नेगेटिव कैपेबिलिटी तो आपको इसकी स्पेलिंग आती है, एम्पथी EMPATHY, ये एम्पथी है। जब आप अपनी जात को नफी कर लें और किसी और की जात को अपने ऊपर ओढ़ लें और फिर उसके नुक्ते नजर से आप चीजों पर नजर डालें, ये आम सी बात है। शेक्सपियर के बारे में कहा जाता है तो उसने हजारों किरदार तख्लीक की और हर किरदार हकीकत से करीब होता था,
क्यों करीब होता था? क्योंकि शेक्सपियर हर किरदार में अपने अंदर अपने आप को समोने की कोशिश करता था। अगर उसने कॉर्डेलिया को पेश किया तो वो कॉर्डेलिया कॉर्डेलिया लड़की है, लियर की सबसे छोटी बेटी, तो वो कॉर्डेलिया की तरह सोचेगा, महसूस करेगा, बिहेव करेगा। अगर वो हैमलेट है का किरदार है तो वो अपने आप को हैमलेट का लिबादा ओढ़ देगा कि हैमलेट इन पिकेलियर सिचुएशन क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है, क्या इरादे। तो ये मैं आपको बता रहा था कि ये कंडीशन है पहली ड्रामे के भी और अदब के भी, जिसमें आप नेगेटिव कैपेबिलिटी एम्पथी के सहारे किरदार बनाते हैं, एक्टिंग करते हैं, लोगों के दर्द को महसूस करते हैं, लोगों के ख्यालात, अकायद और नजरियात उनको समझने की कोशिश करते हैं। तो मैंने आपसे बताया कि हमने अभी तक ब्लेक को पढ़ा था, ब्लेक की आपको पता है जो नज़में आपके कोर्स में शामिल हैं, उन्हें यू नो देम, तो वो नज़में ब्लेक की, एक वो ऑग्रीज ऑफ इनोसेंस है आपने, एक है द टाइगर, एक है क्रेडल वाला, और एक और नज़म है, चार नज़में हैं तो मैंने आपको लिखाई हुई है, वो दोनों में से हैं, सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में से भी और सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस से भी, दोनों को मिला के ये है। फिर उसके बाद वर्ड्सवर्थ है जिसकी दो नज़में हैं, ओड है और टिंटन है भी है, शैले है जिसकी एक नज़म है या दो नज़में हैं शैले की, एक डिजेक्शन है, एक और टू द वेस्ट। अब आपको पता भी लग रहा होगा कि इम्पोर्टेंट नज़म कौन सी है, मतलब और टू द वेस्ट इज मोर इम्पोर्टेंट देन डिजेक्शन, ये ध्यान में रखिए। इसी तरह ऑग्रीज ऑफ इनोसेंस, टाइगर और ए क्रेडल सॉन्ग, ये वो नज़में हैं जो ज्यादा अहम है। इसी तरह कीट्स की जो तीन नज़में आपके कोर्स में हैं, नाइटिंगेल, ऑटम और ग्रेशन डाल, ये तीनों नज़में अहम हैं, ज्यादा अहम इनमें नाइटिंगेल और ग्रेशन डाल। फिर ब्राउनिंग है, ब्राउनिंग की एक नज़म तो वैसे मैंने निकाल दी, एक नज़म है लास्ट आई टुगेदर है, आपको समझा के बताएंगे। और आखिर में टेनिसन है जिसकी एक छोटी सी नज़म है, तो बहुत आसान है, नज़म का मरकजी ख्याल बहुत आसान है, उसके बारे में मैंने आपको अच्छी तरह समझाया कि यूलिसिस कौन था और क्या करना चाहता था। और ये एक तासुराती नज्म है, छोटी सी नज्म है जो आपको उकसाती है, आपको इंस्टिगेट करती है, मोटिवेट करती है कि आप हरकत, कहते हैं ना हरकत का नाम बरकत है, जिंदगी हरकत का नाम है और हरकत में बरकत है। तो जो लोग बैठ जाते हैं कि जी हमारा काम हो गया, तो वो मरने से पहले मर जाते हैं। ये एक छुपा हुआ मैसेज है यूलिसिस। अगरचे कुछ लोग ये भी कहते हैं कि यूलिसिस जो है वो एक फरार की दास्तान है, फरार है, फरार किससे है जी, फरार है अटैक से, कि वो क्या करना चाहता है, वो हुकूमत के फराइज अदा करने से कतरा रहा है, उसका लड़का काम चला रहा है, पता चलो छोड़ो मैं जाता हूँ, कहाँ जाता हूँ जी, मैं अपनी जिंदगी का आखिरी सफर करना चाहता हूँ और उस आखिरी सफर में मैं अपनी जिंदगी का एक आखिरी मार्का, मार्का आपको पता है एडवेंचर, एक्सपीडिशन, को बड़ा काम वो मैं करना चाहता हूँ। ये बड़े हौसले की बात है। He is about 80 years of age.
but still it is not sharp work. It does not turn away from idleness. Sorry, it does not turn away from a dynamic and meaningful life. तो ये नज़में हैं, इसमें एक आपका तो इम्तहान होगा तो क्लासरूम में ही होगा इम्तहान, तो उसमें एक चीज बात कि दो तरह के सवाल, एक रेफरेंस खुदी का, एक होता है क्रिटिकल एप्रिसिएशन, चीजों के क्रिटिकल एप्रिसिएशन। मसलन मैं आपको बता दूं, और टू द बेस्ट विन की क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिख, टू द बेस्ट विन को बताइएगा कि दिस इज एन ओड एंड इट हैज बीन रिटन बाय शैले, दिस पोएम कंटेन्स द मैसेज ऑफ होप, इट हैज फाइव स्टैंजास or seven standards, whatever they are, and it can be divided into three basic parts. मैंने आपको समझाया मिसाल कि कैसे आपने किताबों में भी आपके लिखा हुआ। दूसरा सवाल है कि कीट्स जो था वो एक सेंसुअस पोएट है, ये सवाल बहुत आम है उसके बारे में, तो आप बताइए कि कैसे वो सेंसुअस पोएट। I told you के जो हम दुनिया को, हम जिंदा हैं, अल्लाह ताला ने हम पर बड़ी मेहरबानी की है कि हमें जिंदगी बख्शी है। अब हम जिंदा हैं तो जिंदा होने का क्या सबूत है सबसे बड़ा हमारे पास, वो तो ये है कि हमारी पांचों जो हमारे हवास हैं वो एक्टिव हैं, और हम अपने माहौल को, अपने इर्द गिर्द की जो दुनिया है उसको डायरेक्टली अपने पांचों हवासों के साथ डील कर रहे हैं। आप समझ लीजिए, समझ गए आप कैसे डील कर रहे हैं। देखने की हिस, आपको सड़कों पर ट्रैफिक नजर आ रहा है, आप टीवी देख रहे हैं, आप माँ बाप को अपने देख रहे हैं, बहन भाई को देख रहे हैं, दोस्तों को देख रहे हैं, टीचर्स को देख रहे हैं, ये आपकी देखने की सेंस है। और ये अगर ठीक है तो आपको पता, आप पता लग जाता है कि आप जिंदा हैं। दूसरी सेंस है आपको चखने की, आपके इर्द गिर्द जो चीजें हैं, जो नियमतें हैं अल्लाह ताला की, फल है, सब्जी है, दीगर चीजें हैं, आप चखते हैं, इससे पता लगता है कि आप में जिंदगी है। आपकी छूने के हिस्से, पत्थर को छूते हैं आप, मिट्टी को छूते हैं, पानी को छूते हैं, बंदे को छूते हैं, इससे आपको एहसास होता है, सेंसर्स अपने वजूद का एहसास होता है कि आप जिंदा हैं। आपके सुनने के हिस्सा है, इर्द गिर्द लोग आपके बोल रहे हैं, शोर है, शराबा है, ये सारा आपको क्या महसूस करवाता है, ये महसूस ये करवाता है कि आप जिंदा हैं। सूंघने के हिस्सा, चीजें इर्द गिर्द जो है उनको आप सूंघ के पहचान लेते हैं कि ये गंदी बो है, ये अच्छी खुशबू है, ये पुलाव की खुशबू है, ये टोल की खुशबू है, ये खाने की खुशबू है, दिगर खुशबू है आप सारी। तो ऑल दीज फाइव सेंसेस दे आर लाइक गेट वे टू नॉलेज। आप जरा गौर कीजिए बेटे, खेलो खेल सकता हो गया तो दे आर लाइक गेटवेज टू नॉलेज। जैसे नॉलेज का एक गेटवे होता है ना, रास्ता, उसके जरिए नॉलेज आपके अंदर आती है। तो नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड दैट यू अचीव और दैट यू अटेन और दैट यू यू नो सिक्योर, हाउ डू यू सिक्योर दिस नॉलेज थ्रू योर फाइव सेंसेस। तो कीट्स इन पांच सेंसेस का शायद, कीट्स की सारी शायरी इन्हीं सेंसेस के अर्थ होती है। कहीं वो सूंघने की बात करता है फूल फिजाम, रंग बिरंगे जो मनाजर, कहीं वो चखने की बात करता शहद, फूलों का रस, शरबत, एसेंस, अर्क, कहीं वो छूने की बात करता है मखमल, फर्श, दरख्त,
कहीं वो देखने की बात करता है, दरिया पहाड़ चश्मे बर्ड्स इंसान देख के उसका अंदाजा होता है। तो इट ऑलमोस्ट द परसेप्शन ऑफ द वर्ल्ड थ्रू योर सेंसेस, ये किस की है। अब देखिए नाइटिंगेल कानों के जरिए जो सेंस ऑफ हियरिंग उसको अपील करते हैं। नाइटिंगेल का जो नगमा है इट टचेज हिज हार्ट तो आया हिज ईयर्स, ऑडिटरी जो उसके हैं या ऑरल जो उसकी सेंस है, AURAL ऑरल सुनने की, ऑडिटरी AUDITARY ऑडिटरी सुनने की, ऑडिशन जिससे बने। तो आपने देखा कि नाइटिंगेल का जो गीत तो उसको अच्छा लगता है, ही लव्स द सॉन्ग ऑफ नाइटिंगेल बिकॉज नाइटिंगेल सिंग एंड द मेलोडी इज सो सोनोरस सो स्वीट दैट इट स्टर्स हिम, वो उसको हिला देती है। ग्रेशन आर इट इज अ रेलिक हिस्टोरिकल यू नो वेसल and it contains some engravings on its surface. Those engravings he views with his eyes. He touches them. He looks at them through his imagination also. And the impressions that are carved on his mind by imagining the engravings on the surface of the urn, they lend him great pleasure. तखयल है उसके जरिए वो खुशी हासिल करता है, वो तखयल की दुनिया में गुम गुम हो जाता है जब वो अन्न के ऊपर तस्वीरें बनी देखता है, फिर वो हिसाब लगाता है कि देखो ये बस्ती है खाली नजर आ रही है, यहाँ के लोग चले गए हैं और ये अब हमेशा खाली नजर आएगी क्योंकि ये आम जिंदगी नहीं है, ये तो आर्ट है, तो आर्ट में जो चीजें हैं वो जामिद हो जाती हैं, मुंजमिद हो जाती हैं, स्टैटिक हो जाती हैं। यू नो द मीनिंग ऑफ स्टैटिक, एक जगह पे खड़ी हो जाती है। फिर वो कानों से सुनता नहीं, महसूस करता है कि एक आदमी बांसुरी बजा रहा है, तो उसने कहा नहीं उसमें कि हर्ड मेलेडीज आर स्वीट फॉर दोज अनहर्ट आर स्वीटर, कि जो गीत अपने कानों से सुन लेते हैं वो तो नो डाउट मीठे होते हैं, लेकिन जो हम सुनते नहीं, जिनका हम अपने ख्याल से अपने तस्वर में लाते हैं कि चिड़िया गा रही है तस्वर में, तो वो उनसे ज्यादा देर पा होते हैं। तस्वर की आंख ज्यादा देर पा जो है नजर रखती है। तो ये बातें आपने देखा, ये आपके कोर्स की बातें हैं। सवाल आपको अगर होंगे तो एमएनसी क्या बोलते हैं उनको, मल्टीपल चॉइस MCQ, एक और सवाल को MCQ का भी हो सकता है, कैसे हो सकता है किड्स कौन से सन में पैदा हुए 1895 में, इसके साथ 3-4 और लिख दिए जाएंगे उसमें तो आपने पहचान लिया। ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन होते हैं जिनको आप MCQs कहते हैं, उससे आपके इल्म का पता लगता है कि आपने पढ़ा भी है कि नहीं पढ़ा, बाकी तो घोटे का काम है रटे का काम। तो एक आध ऐसे छोटा मोटा सवाल जो आसान, हमारी कोशिश ये होगी कि आपकी तमाम परेशानियों को मद्देनजर कर आपका इम्तहान लिया जाए। कोरोना की परेशानी, फिर ये जो ऑनलाइन क्लासरूम में कईयों ने अटेंड किया कई नहीं कर सके ये परेशानी, फिर आपको इतने अरसे से क्लास में ना जाने की जो परेशानी रही, इन तमाम चीज़ों को हम मलूज खाते रखेंगे जब हम आपके लिए पर्चा बनाएंगे और जब हम आपके पर्चे देखेंगे। आई होप कि ऑल ऑफ यू हैव सबमिटेड योर असाइनमेंट्स, कुछ लोगों की नहीं है, मैं उसको इतना लंबा चौड़ा काम है कि मैं ज़ाती तौर पर नहीं बता सकता कि किसकी है किसकी नहीं,
आप लोगों को खुद पता है किसने भेज दी है किसने नहीं भेजी। तो अगर किसी ने नहीं भेजी है तो या तो पोर्टल पे अभी चढ़ा दे अगर चढ़ती है तो, वरना मुझे व्हाट्सएप कर दे, आई विल एक्सेप्ट इट। हम तो बहुत ही आपके लिए नरम गोशा रखते हैं बिकॉज ऑफ द सिचुएशन, जो सूरत हाल थी वो आपको डिसफेवर करती है, अनफॉर्चुनेटली वो आपको डिसफेवर करती है। तो बड़े अजीब मौके पर आई है। एनीवेज अभी तो आप तीसरे सेमेस्टर में जाएंगे, चौथे में जाएंगे, तो अभी आपने अभी काफी काम करना है, तो आप लोग परेशान परेशानी की जरूरत नहीं है आपको। आपका इम्तहान 15 तारीख को खुलेगा कॉलेज यूनिवर्सिटी, उसके बाद ही कोई प्रोग्राम बनेगा, फिर आप इसको पढ़िएगा। अगर आपको कोई परेशानी है, आप परेशानी तो मुझे बता दें, बाद में परेशानी तो आप अपने क्लास का जो CR है या GR है उसके जरिए आप मुझसे पूछें। आपके GR जो हैं वो काफ़ी जिम्मेदार हैं, वो क्लासों को बड़ी बाकायदगी से अटेंड करती रही हैं। आपके CR फैसल साहब भी बहुत जिम्मेदार हैं, वो भी क्लासों में आते रहें, तो कोई बात हो पूछनी हो तो यू आर वेलकम। अभी 10-15 दिन तो यूनिवर्सिटी खुलने में रहते हैं, तो आई विल ओनली बी टू हैप्पी टू हेल्प यू। अनफॉर्चुनेटली हमें आपके साथ ज़्यादा फिजिकल वो नहीं हुआ रहा, क्लासें अगर लगती तो फिर आप और ज़्यादा मुझे समझते, मैं आपको समझता, लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट सेमेस्टर में यू विल गेट एन अपॉर्चुनिटी टू बी टॉट बाय मी एंड आई विल गेट एन अपॉर्चुनिटी टू टीच यू, क्योंकि मैं समझता हूँ कि मुझे अगला सेमेस्टर में आपको पढ़ाना चाहिए, ताकि एक मंतकी तरीके से कि पिछले में आप मुझसे मानूस हो गए हैं, अंदर ये सिलसिला चलेगा तो आपको फायदा पहुँचेगा। मैंने कोशिश की आपको कि आपके विद इन लिमिटेड फ्रेमवर्क आपका सारा कोर्स इसमें हमने कर लिया। आपके पास किताबें हैं, अब किताबें तो होती हैं, उनको पढ़ने का तरीका वो यही होता है कि इम्पोर्टेंट चीज़ों को देखें, आप गैर जरूरी चीज़ों को ना देखें। मैंने आपको इशारतन सवाल बता दिए कि रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट या क्रिटिकल एप्रिसिएशन या शायर, शायर में भी मैंने आपको बताया था कि किस के बारे में पूछा जा सकता है, वर्ड्सवर्थ के बारे में पूछा जा सकता है बतौर शायर, या ब्राउन के बारे में, ये 3 शायर ऐसे हैं जिनका बतौर शायर पूछा जा सकता है, और उनकी आपको सारी आपको सिफात और कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स मैंने आपको कुछ बताए हुए कुछ किताबों से, देख लीजिएगा आप। इसके बावजूद अगर आपको कुछ बात नहीं समझ आती तो यू आर मोस्ट वेलकम। तो आई थैंक यू ऑल फॉर कमिंग टू दिस क्लास, फॉर अटेंडिंग दिस क्लास। फैसल साहब भी मौजूद हैं, मुदस्सर साहब भी मौजूद हैं, अनवार साहब भी हैं, इरफा भी हैं, अबू बकर हैं, अतीका हैं, अवैस हैं, मुनीजा, नजमुल हसन, समन हैं, बाकायदगी से आते रही हैं, सुल्तान शेर हैं, आज नायमा नहीं आई है, कोई वजह होगी, वरना वो भी शेर ऑल्सो बिन वेरी रेगुलर। और इसके अलावा आपकी तो क्लास जो है वो 47 की क्लास है मेरे ख्याल में, 43 की क्लास है, तो इट्स अ बिग क्लास, लेकिन आप आते हैं आप में से 17-18 ही रहे। कुछ ऐसे भी होंगे जिनका रबता या एक्सेस इंटरनेट तक नहीं होगी, तो वो एक इस्तेमाल में है, मैं उनके लिए यह है कि आप उनको बताएं जब वो शहर में आ जाएं तो फिर वो YouTube में कुछ लेक्चर पढ़ लें और कुछ किताबों को देख लें। हम उनके लिए भी आसानी पैदा करेंगे, ऐसे सवाल देंगे कि वो भी अटेंड कर लें, अटेम्प्ट कर लें, आसान होंगे ताकि वो भी अटेम्प्ट कर लें, बाकी आप तो कर ही लेंगे क्योंकि यू हैव ऑल बीन अटेंडिंग दिस क्लास रेगुलरली। कोई बात अगर आपने पूछनी हो तो सकते हैं। ये फैसल साहब, हाँ जी फैसल साहब, यस सर, ठीक है आप? अब ये जी सर अल्हम्दुलिल्लाह, आप अपनी अपनी कॉम का ख्याल रखिएगा, और वो जी सर ठीक है, नायमा को बता दीजिएगा वो नहीं आई है, तो इंशाल्लाह जी सर फिर मुलाकात होगी आपसे। थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू, ऑल सर।
जी।